वैक्यूम सीलिंग। और ऐसा कुछ हम भी पहली बार ही ट्राई कर रहे हैं, तो पता नहीं क्या होने वाला है। ऑलराइट गाइस, तो ये रहा हमारे पास वैक्यूम क्लीनर, इसे पास ले आओ। अब हम क्या करते हैं कि इसे दे देते हैं और फिर अब इसे कस के पकड़ना है। ऑलराइट गाइस, अब करते हैं वैक्यूम क्लीनर को ऑन और फिर देखते हैं कि क्या होता है। फट गई अबे फटी नहीं है वो, आप मेरी फट गई। खड़ा हो जा। खड़ा हो। कैसा लग रहा है? नहीं। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हैं कि हमने इस बंदे को, अरे मत मार रहे, मर जाएगा। आप देख सकते हैं कि हमने इसे वैक्यूम सील कर दिया।